So today we will discuss about the another poem of Shakespeare. There are sonnets of Shakespeare in your course. Shakespeare's sonnets में first of all we will see To His Love. As you know, in this poem, William Shakespeare wants to express, and this sonnet to his love contains the bestowing of eternity of his friend through poetry. कभी अपने मित्र को अपनी कविता के जरिए अमृत प्रदान करना चाहता है. He compares his friend to summer's day. वो अपने मित्र की तुलना समर के दिन से करता है. And he finds that he is better than summer. और वो पाता है कि उसका मित्र समर से बहुत ज़्यादा सुंदर है, बहुत ज़्यादा अच्छा है. एज यू नो, इन लंदन देयर इज़ ए चिल्ड कोल्ड, वहाँ बहुत ज़्यादा सर्दी होती है. सो समर के डेज वहाँ के बहुत सुंदर माने जाते हैं. दैट्स वाई ही कंपेयर्स हिज फ्रेंड टू द समर. एवरीथिंग चेंजेस, भले ही हर चीज़ में बदलाव आए, बट his friend will remain youthful, attractive till the future forgets the past. Here point wants to say, भले ही हर चीज़ में बदलाव आता है, लेकिन उसके मित्र का यौवन, उसके मित्र का जो आकर्षण है वो ऐसे ही अमर रहेगा, अजर रहेगा. So now we will see line to line of this poem. Shall I compare thee to summer's day? There is a question mark. The poet is paying tribute, the appreciation of the beauty of the and nature endued possessed by his beloved. कवि कहता है, अब कभी अपनी प्रेमिका या अपने मित्र की सुंदरता की यहाँ पर प्रशंसा गर्मी से कर तुलना करते हुए कह रहा है. एंड shall I compare? He is saying that he wants to compare his friends to summer's day. Summer's day is an ideal to compact beauty among various seasons because of, as I told, कि वहाँ पर बहुत गर्मी होती है. सर्दी होने के कारण जो गर्मियाँ हैं उनको बहुत लाइक किया जाता है. तो क्या मैं आपके सुंदरता की तुलना गर्मियों से कर सकता हूँ? दाउ आर मोर लवली. इन दिस लाइन पोइट वांट्स टू से कि आप कहीं ज़्यादा सुंदर हैं. दाउ आर मोर लवली एंड मोर टेम्परेट. आप कहीं ज़्यादा सुंदर हैं, आप कहीं ज़्यादा विनम्र हैं. ही वांट्स टू कंपेयर हर समर्स डे विच इज़ एन आइडियल of compact beauty among various seasons, but he discovers that his friend or his beloved is more lovely and temperate than summer's day. Summer's day से भी ज़्यादा वो लवली हैं. फिर अगेन he is saying कि rough winds to shake the darling buds of summer. कि जो रफ विंड्स हैं, जो कर्कश हवाएं हैं, समर्स में बहुत तेज़ हवा चलती है जिससे कि बर्ड्स ऑफ मई की खिली हुई कलियां, प्यारी प्यारी मई की खिली हुई कलियां शेक हो जाती हैं, गिर जाती हैं. सो ही डिस्कवर्स दैट इन समर जो रफ विंड्स होती हैं ब्लो, इन समर रफ विंड्स ब्लो एंड शेक बर्ड्स ऑफ फ्लावर्स. And besides, summer has a shorter duration. He is saying again that जो आपका sometimes this line we will see. And summer's lease hath all too short. कि जो समर्स का लीज है, जो समर्स का ड्यूरेशन है, जो समर्स का स्पान है, वो शॉर्टर ड्यूरेशन होता है. दैट टू शॉर्ट अ डेट.
समर्स का जो टाइम है वो बहुत शॉर्ट लगता है, बहुत शॉर्ट होता है, क्योंकि वहाँ सर्दी ज़्यादा रहती है, समर्स कम रहती है. दैट्स वाई द पोएट इज सेइंग दैट बिसाइड समर हैज अ शॉर्टर ड्यूरेशन. सो again next line we will see that sometimes too hot the eyes of heaven shines. तो इससे क्या होता है कि आइज ऑफ हेवन, स्वर्ग की आँखें, कौन है वहाँ? स्वर्ग की आँखें सूरज को मानते हैं, सन को मानते हैं कि सन ही हमें स्वर्ग देता है, सन आने से उनको गर्मी मिलती है. सो आइज sometimes too hot eyes of heaven shines. The eyes of heaven, that is sun, shines too hot and in the brightness his beauty is lost. और जब उस ये सूरज निकलता है, चमकता है, तो ऑफन ऑफ हिज गोल्ड कम्प्लेक्शन, उसके गोल्ड कम्प्लेक्शन से, सूरज के तेज रोशनी से, सूरज के गोल्ड कम्प्लेक्शन से जो मित्र की का सौंदर्य है, उसके बिलवेड का सौंदर्य है, वो डिम्ड हो जाता है, वो हल्का हो जाता है. टू हॉट एंड ब्राइटनेस ऑफ इट्स ब्यूटी इज लॉस्ट. उसके मित्र की जो ब्राइटनेस है, ब्यूटी की ब्राइटनेस है, वो लास्ट हो जाती है, ख़त्म हो जाती है. अगेन वी विल सी द नेक्स्ट लाइन पोएट इज saying that and every fair from fair sometimes decline. कि हर सुंदर से सुंदर चीज़, दिस इज द लॉ ऑफ नेचर, दैट फेयरनेस कैन नॉट बी इटर्नल. कि सौंदर्य इटर्नल नहीं होता, हर फेयर से फेयर चीज़ एक दिन नष्ट हो जाती है, कम हो जाती है, डिक्लाइन हो जाती है. सो अल्टीमेटली सकम्ड टू डिक्लाइन. नेचर्स करेज, नेचर्स कोर्स, जो नेचर का कोर्स है, नेचर का ड्यूरेशन है, नेचर के बदलाव आता है, उस बदलाव की जो कोर्स प्रक्रिया है, प्रोसेस है, ब्रिंग्स अबाउट चेंजेज, उससे चेंजेज आते हैं. एंड एवरी लाइनमेंट आर बाई एक्सीडेंट स्ट्रेंथ एंड ब्यूटी फॉल. कि हर सुंदर चीज़ का पतन होता है, चेहरे, ताकत और सौंदर्य सब मिट जाते हैं. नेक्स्ट लाइन वी विल सी बाई चांस बट द इटर्नल समर shall not fade. The poet is saying in contrast that you will enjoy an eternal summer. कि ऐ मेरे प्रियतम, तुम इस इटर्नल स्वयं को इंजॉय करोगी. तुलनात्मक रूप से उसकी प्रेमिका की सुंदरता हमेशा जमा रहेगी, हमेशा जवान रहेगा, उसका फ्रेंड, उसकी बिलवेड हमेशा जवान रहेगी. बट नॉर लूज पोजीशंस दैट फेयर दाउ ओन्स्ट. आपके जो पोजीशंस हैं, आप जिसकी मलिका हैं, वो हमेशा आपके साथ रहेंगी. सो यू विल ऑलवेज इंजॉय इटर्नल समर. योर ब्यूटी विल बी एवर लास्टिंग. And death in the booster as all fall prey to it, but death will never devour you. जो डेथ है वो आप हमेशा अमर रहेंगी, आपकी कविताएं हमेशा अमर रहेंगी. और जब तक, अगेन पोएट इज सेइंग, वेन इन एटर्नल लाइन्स टू टाइम thou growest. ये इटर्नल लाइन्स, ये कविताएं जो मैं आपके सौंदर्य आकर्षण के अप्रिसिएशन में लिख रहा हूँ, ये कविताएं हमेशा जीवंत रहेंगी, कभी नहीं ख़त्म होंगी. सो लॉन्ग एज मैन कैन ब्रीथ. इतने लंबे समय तक आपका सौंदर्य जीवित रहेगा, जब तक पृथ्वी पर जीवन है. हियर पोएट वांट्स टू से दैट डेथ will never devour you, as you will be immortalized in my poetry. तुम मेरी कविताओं में पढ़ी जाओगी, तुम मेरी कविताओं में अमर रहोगी, तुम्हें कोई भी नहीं भुला पाएगा. And so long life's thing,
and this gives life to thee. Thee means you. So, my poetry will never be consigned to oblivion. मेरी कविताएं हमेशा पढ़ी जाएंगी, जीवंत रहेंगी. That's why, hence, you will enjoy a present youth and beauty. And perennial youth, the word poet Shakespeare is using here, कि उसकी सुंदरता, उसकी प्रेमिका की सुंदरता कभी पतन के गर्त में नहीं जाएगी. उसका सौंदर्य हमेशा हमेशा के लिए ऐसे ही आकर्षक और ब्यूटीफुल रहेगा. सो इन दिस वे वी हैव जस्ट डिस्कस अबाउट दिस पोएट टू हिज लव. एंड नेक्स्ट सोनेट दैट इज इन योर syllabus we will discuss tomorrow, that is which one, remembrance. So thank you, thanks a lot.